टेस्ला साइबर ट्रक लॉन्चिंग में तो देखा होगा, इलॉन ने कहा था कि ये नॉन ब्रेकेबल ग्लास है, पर जैसे ही डेमो स्टार्ट हुआ उस पर बॉल फेंका गया, वो ग्लास तुरंत टूट गया और उस कंपनी का करोड़ रुपए लॉस हो गया। ऐसा आपको लगता होगा ना, पर ऐसा नहीं है। जैसे ही वो ग्लास टूटा, हर एक न्यूज चैनल में बस टेस्ला, हर एक मीम पेज पर बस साइबर ट्रक। जब भी किसी भी ब्रांड्स के बारे में सोशल मीडिया में चर्चा होता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, कहीं ना कहीं उस ब्रांड्स का ही फायदा होता है। और द रिजल्ट इज कुछ ही दिनों में 2 लाख से ज्यादा प्री ऑर्डर्स मिल गए और जिन लोगों ने इस गाड़ी को देखा तक नहीं था, उन सबको इस गाड़ी का नाम पता चल गया। कई वरना खुद की गलती को छुपाओ मत, क्या पता तुम्हारा भी लाख अच्छा निकले।